Good morning, class 5. Mathematics. This is your mathematics period. So today we are going to start with the 7th chapter, that is percentage. So first of all, I'll give you the introduction of percentage. Now, what is percentage means? Percentage means, you know, what is the meaning of cent? Cent means 100, and per means out of. It means you have to take out the digit out of 100. So let me share the screen, then I will explain how will you take out, how will you compute the percentage questions, sums you will be given. Fine. So let us start. First of all, I'll write the topic so that the students who have joined late can understand. Chapter number is 7, that is your UT3 syllabus. Okay, and today I'm going to start here with your UT3 syllabus. Ma'am, dictation nahi loge abhi? No. Yatharth, I told you something. Okay, fine. I'll take dictation afterwards. Fine. So let me start with this. Percentage. Okay, so you come to page number 118. You will be getting one definition also. Agar aapko nahi pata chale ki percentage koi aapse puche what is the meaning of percentage, you can see here 118 page pe right side mein ek bubble bana hua hai. Usme dekhiye, the term percent is taken from a Latin word per and centum. Per means out of and centum means century. Century, you know, 100. Fine. So this is the definition. Percentage ka kya matlab hai. Now I come to next page. On page number 19, see, this is the first type of sum you will be given, converting fraction to percentage. So we will be taking this topic today in this video. So converting, how will you convert? Converting fraction. If you are given fraction, agar aapko ek fraction di gaya, how will you convert it into a percentage? To percentage. कैसे आप उसको कन्वर्ट करेंगे. दिस इज द फर्स्ट केस. ये आपको पहली चीज समझनी है कि आपको अगर फ्रैक्शन दी हुई है तो आप कैसे उसको चेंज करेंगे. नाउ रीड फ्रॉम योर बुक. अ फ्रैक्शन विद अ डिनोमिनेटर 100 कैन बी एक्सप्रेस्ड एज अ परसेंटेज बाय जस्ट पुटिंग अ परसेंटेज सिंबल अलोंग विद द न्यूमरेटर. वेरी इजी वन. नाउ व्हाट इज द साइन ऑफ परसेंटेज. परसेंटेज का साइन आप लोगों को पता है कौन सा होता है. परसेंटेज का साइन, परसेंटेज का साइन होता है, मैं अभी to you. This is the sign of percentage. I am drawing. Ye percentage ka sign hota hai. Fine. This is the sign of percentage. Agar aapko ek fraction di hui hai, where you have been given, ye diya hua hai. Suppose aapko diya hua hai 85 या 87 by 100. Suppose this fraction is given to you. जब भी 100 वाली फ्रैक्शन आपको दी जाएगी तो बहुत इजी है, कुछ कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं है. सिर्फ आपको क्या करना है, यू विल राइट ऑफ 87 एंड पुट द साइन ऑफ परसेंटेज, क्योंकि ये 100 ऑलरेडी है हमारे पास और इसका साइन हमें लगाने के लिए आई विल पुट साइन ऑफ परसेंटेज हियर. इट विल बिकम परसेंटेज. 100 को रिमूव कर देंगे और सिर्फ परसेंटेज का साइन लगा देंगे. ठीक है. Suppose one more example. अगर suppose मुझे दिया हुआ है 22/100. मुझे कुछ नहीं करना है इस fraction को. ये मेरे को fraction दी हुई है और उसने बोला है कि convert it into percentage. So what will I do? I'll put 22 as it is. जैसे 22 है वैसे की वैसी रखूंगी और सिर्फ percentage का sign लगा दूंगी. It has been converted into percentage because I have, मुझे पहले ही 100 नीचे मिला हुआ है. ठीक है. एक तो फर्स्ट टाइप के सम्स ये वाले होंगे आपके पास, जब आपको सीधा सीधा कुछ नहीं करना, आपको दिख रहा है आपको नीचे 100 तो सीधा उसको उठाइए और उसको
डिजिट को लिखिए और उसके साथ परसेंटेज का साइन लगा दीजिए. दिस विल बी योर आंसर. दूसरा क्या है, इफ द फ्रैक्शन, अब नीचे पढ़िए दूसरा, सेकेंड आपको एक एग्जाम्पल के नीचे आपकी बुक में दिया हुआ. इफ अ फ्रैक्शन हैज अ डिनोमिनेटर अदर देन 100, अगर 100 के अलावा कुछ और डिनोमिनेटर दिया हुआ है तब आप क्या करोगे, तो आपको क्या करना पड़ेगा उस केस में, आपको उसको 100 में कन्वर्ट करना पड़ेगा पहले, तब आप उसको परसेंटेज बना पाएंगे. सपोज मैं आपको दे रही हूँ एक एग्जाम्पल दे रही हूँ, पहले हम ऊपर पढ़ लेते हैं. कन्वर्ट द फ्रैक्शन टू एन इक्विवेलेंट फ्रैक्शन विद द डिनोमिनेटर 100, देन पुट द परसेंटेज सिंबल. दूसरा मेथड ये है, दो मेथड दिए हुए उसने आपकी बुक में कि आप उसको कैसे चेंज करेंगे. इफ द डिनोमिनेटर इज अदर देन 100, तो आप उस टाइम क्या उसको परसेंटेज में कैसे कन्वर्ट करेंगे. द अदर मेथड इज मल्टीप्लाई द फ्रैक्शन बाय 100 एंड रिड्यूस द प्रोडक्ट टू द लोएस्ट टर्म, देन पुट द परसेंटेज सिंबल. दो मेथड है ये दोनों, मैं आपको नीचे एक्सप्लेन कर रही हूँ किस तरह से हम करेंगे. ठीक है, पहला मेथड हम करेंगे. फर्स्ट आई एम गोइंग टू गिव यू द फर्स्ट मेथड. सीधा सीधा मैं आपको दोनों एक्सप्लेन करूंगी जो आपकी बुक में भी दिए हुए. देखिए, अगर आपको सपोज वो कह रहा है 9/20 अगर आपको दिया हुआ है, अब देखिए आपको ये दिख रहा है कि हमें जो है 20 दिया हुआ. अब इसको हम डायरेक्टली परसेंटेज में कन्वर्ट नहीं कर सकते, इसके लिए दो मेथड है. दो मेथड कौन सा है, पहला मेथड कौन सा है, फर्स्ट मेथड मैं इधर करके दिखा रही हूँ आपको. फर्स्ट मेथड आपको है कि उसको 9/20 को आप राइट 9/20, तो आपको एक ऐसा डिजिट सोचना है कि उसको 100 बना सके हम. ठीक है, फ्रैक्शन को 100 बना सके, इक्विवेलेंट फ्रैक्शन बनाकर आप 100 बना सकते हैं. तो आपको पता है कि अगर 20 को मैं 5 से मल्टीप्लाई कर दूं, इट विल बिकम 100. देख तो ये मेथड है, लेकिन मुझे खाली नीचे का नहीं करना पड़ेगा. आपको पता है फ्रैक्शन हम इक्विवेलेंट कैसे बनाते हैं, याद है ना फ्रैक्शन वाला चैप्टर, ये आपको 5 से करा मैंने. इट विल बिकम ऊपर आ जाएगा आपका 45 और नीचे आपका आ जाएगा 100. अब आपको 100 मिल गया, सीधा आपको कन्वर्ट करा आपने, ही फटाफट कन्वर्ट कर लिया आपने, आपके पास आंसर आ गया 45%, क्योंकि हमें 100 मिल गया. अब हम इसके साथ सिंबल लगा सकते हैं. पहला मेथड तो ये है. ठीक है, दूसरा मेथड में आपको क्या करना पड़ेगा, सेकंड मेथड मैं इधर कर रही हूँ, थोड़ा सा मेरे उधर प्रॉब्लम हो रही है लिखने में. सेकंड मेथड क्या है, आप उसको सीधा जो है क्या करेंगे, आप उसको 100 से, ये वाला आपका मेथड आपको इजी लगेगा. देखो सेकंड मेथड विल बी इजी फॉर यू. आप इसको, दूसरा मेथड मैं आपको समझा रही हूँ, ये वाला इजी है बेटा, ट्राई टू डू इट, इसमें प्रॉब्लम नहीं होगी. सीधा जो भी फ्रैक्शन दिया उसको मल्टीप्लाई कर दो 100 से, छुट्टी करो. ठीक है, मल्टीप्लाई करा, अब इसको लोएस्ट फॉर्म में कर दो. लोएस्ट फॉर्म मींस काट दीजिए, इसको कैंसिल कर दीजिए. लोएस्ट फॉर्म में करने में 20 के टेबल में 100 कहाँ आएगा, 5 सा. आपको देखो ये इजी लगेगा, ये इजी मेथड है आपका सेकंड वाला मेथड. 9/5 सा 45, यू विल गेट द आंसर. 9/5 सा 45 रह गया, नीचे का तो खत्म हो गया 20, ये आपका सीधा सीधा आंसर आ गया 45%. सो ट्राई टू दिस वन, डू दिस वन. मैंने आपको दोनों समझा दिए, बट दिस वन इज द इजीएस्ट वन. ये वाला आपको सेकंड मेथड जो है ज्यादा इजी होता है, तो ट्राई टू डू दैट. ठीक है, सीधा कुछ नहीं करना, उस फ्रैक्शन को आपको मल्टीप्लाई करना 100 से, 100 से मल्टीप्लाई करके उसको लोएस्ट फॉर्म में कर देना, यू विल गेट द आंसर. नाउ आई विल टेक वन क्वेश्चन फ्रॉम योर एक्सरसाइज. क्वेश्चन ले रही हूँ मैं आपकी एक्सरसाइज 7.1 में से. मैं इसमें से आपको करके दिखाती हूँ ये वाला. आई टेक अप द एक्सरसाइज पार्ट. मैं आपको 7.1 में से जो 100 वाले हैं वो तो आप कर ही लोगे डायरेक्टली, मैं आपको फोर्थ वाला करके दिखा रही हूँ. इसमें से एक्सरसाइज 7.1 में से, दैट इज योर
8/25 दिया हुआ आपको, देखिए स्क्रीन पे देखिए, डोंट राइट एनीथिंग, आई विल गिव यू द टाइम टू राइट 25. मैं सेकंड मेथड यूज कर रही हूँ इंस्टेड ऑफ फर्स्ट मेथड, आई एम यूजिंग द सेकंड मेथड बिकॉज आई नो दैट इज द इजिएस्ट वन. देखिए मल्टीप्लाई करा मुझे, कुछ नहीं करना मुझे इसको कन्वर्ट करने के लिए, फ्रैक्शन को कन्वर्ट करने के लिए मुझे मल्टीप्लाई करना है. हैंग हो जाता है मेरा लैपटॉप भी अब 100 से. इसको सॉल्व करने के दो तरीके हैं, जिन बच्चों को कुछ प्रॉब्लम होती है तो वो 100 और 8 को पहले मल्टीप्लाई कर लीजिए फिर डिवाइड कर लीजिए बेशक, नहीं तो आप डायरेक्टली कर सकते हैं, जिनको इजी कर सकते हैं. 25 के टेबल में मुझे पता है 100 कहाँ पे आता है, 25 4 ये हो गया खत्म. अब मुझे सिर्फ 8 और 4 को मल्टीप्लाई करना है और परसेंटेज का साइन लगाना है, आई गेट द आंसर. ठीक है, आंसर आ गया मेरा 32 और मुझे इसके साथ लगाना है सिर्फ परसेंटेज का साइन. दिस इज द आंसर. ठीक है, इज इट क्लियर, क्लियर टू ऑल? ओके ओके. नेक्स्ट टाइम वी विल डू द अदर पार्ट, इसका Yes, ma'am. उल्टा करेंगे हम इसका, कि हमें जब परसेंटेज दी हुई होगी और हम उसको फ्रैक्शन में किस तरह से कन्वर्ट करेंगे. सो